दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने एक वैकेंसी निकाली थी पोस्ट ऑफ जूनियर कोर्ट असिस्टेंट, जिसका एग्जाम 4 जून को हुआ था और उसका टाइपिंग टेस्ट का यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है आज के ही डेट में आ चुका है। तो जिन स्टूडेंट ने अपना टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी क्वालिफाइड स्टूडेंट है यहाँ पे देख सकते हैं, जो नहीं क्वालिफाइड स्टूडेंट है वो अपना देख सकते हैं। जो भी क्वालिफाइड स्टूडेंट है प्लीज़ कमेंट करें कि आप क्वालिफाई हुए हैं या नहीं हुए हैं, जो भी स्टूडेंट है। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको सबसे पहले सबसे तेज आपको अपडेट मिलते रहेगा। मिलते हैं ऐसे ही अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।